الحمد لله نحمده ونصلي نسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى سيدنا ومولانا محمد المهدي الموعود معمور من الله مبين كلام الله معصوم عن الخطا خليفة الله والودود أما بعد فقد قال الله صلى الله عليه وسلم إذا بويا لخليفتين فاقتل الآخر منهما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مقام ثاني كيف تحلف أمة أنا في أولها وعيسى ابن مريم في آخرها والمهدي من أهل بيتي في وسطها صدق الله العظيم صدق رسوله الكريم صدق المهدي الموعود عليه الصلاة والتسليم قابل احترام فخرائزان و بزرگان قوم و کارکنان جلسہ و نوجوان دوستوں و عزت ماں خواتین السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ و مغفرہ پروردگار عالم جس نے لفظ کن سے اس کائنات کی تخلیق فرمائی وہ واحد ہے اس کا کوئی شریک نہیں ساری حمد و ثنا اسی رب العالمین اسی رب ذوالجلال اسی پروردگار اسی خلاق کائنات اسی بادشاہ کائنات اسی شہنشاہ کائنات کے لیے سزاوار ہے درود و سلام خاتم نبوت حضرت سید محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اور خاتم ولایت حضرت سید محمد مہدی علیہ السلام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کو وجود میں لایا اور پھر اس دنیا میں حضرت انسان کو مبعوث فرمایا تاکہ ان کی آزمائش کی جائے پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان پر رحم فرمایا اور ان کی جانب اپنے خاص بندے جنہیں ہم انبیاء علیہ السلام کے نام سے جانتے ہیں یاد کرتے ہیں انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بندوں کی جانب مبعوث فرمایا اور ہر نبی نے حضرت انسان کو شرک اور کفر سے بچا کر حق تعالیٰ کی عبادت کی طرف راغب کیا حق کی تعلیم دی شرک سے دور کیا کفر سے بچایا چنانچہ ہر پیغمبر نے مخلوق کو خدا کی طرف لائے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور لوگوں کو خدا کی طرف لے آئے حضرت نوح علیہ السلام آئے اور لوگوں کو خدا کی طرف لے آئے حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے لوگوں کو خدا کی طرف لے آئے حضرت یوسف علیہ السلام آئے لوگوں کو خدا کی طرف لے آئے حضرت داؤد علیہ السلام آئے لوگوں کو خدا کی طرف لے آئے حضرت موسیٰ علیہ السلام آئے لوگوں کو خدا کی طرف لے آئے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے لوگوں کو خدا کی طرف لے آئے یہ نبیوں کی شان ہوئی کہ ہر نبی آئے اور لوگوں کو خدا کی طرف لائے جب نبیوں نے لوگوں کو خدا کی طرف لائے تو قربان جاؤ خلیفۃ اللہ پر حضرت مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کو خدا سے ملائے یہ شان ہے مہدی موعود خلیفۃ اللہ کی یہ شان ہے خلیفۃ اللہ کوئی عام شخصیت نہیں ہے کہ کسی اہل حدیث نے اس سے کہا تھا کہ خلیفۃ اللہ مہدی آئیں گے اور اپنا کام کر کر چلے جائیں گے حیدرآباد کی بات ہے کہ کہا مہدی موعود کب آئیں گے میں نے پوچھا مہدی موعود کب آئیں گے تو کہا کبھی بھی آئیں گے
अपना जो मिशन होगा वो करके चले जाएंगे। भाइयों, मेहदी माउद का मिशन ऐसा वैसा नहीं है। मेहदी माउद का मिशन तो है कि वो खुद लोगों को खुदा से ले जाकर खुदा की बारगाह में खुदा के दीदार के साथ इबादत करना सिखाए, जैसा कि हमारे बुजुर्गों ने इबादत का सलीका हमें बताया है। इसीलिए मेहदी माउद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तस्दीक है बंदा बीनाई है खुदा, बंदे की तस्दीक करो खुदा का दीदार तुम्हें नसीब होता है। मेहदी माउद अलैहिस्सलाम की तस्दीक के बाद अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें उम्मत मोहम्मदिया के साथ साथ मेहदी माउद अलैहिस्सलाम की के कौम में अल्लाह तबारक व तआला ने हमें पैदा फरमाया है। तस्दीक मेहदी के बाद हकीकत में अगर देखा जाए तो ये जिंदगी कामयाब लगती है। तस्दीक मेहदी के बाद देखा जाए तो ये इबादत मकबूल लगती है। हकीकत में मेहदी माउद की तस्दीक के बाद देखा जाए तो ये खैरात अच्छी लगती है। मेहदी माउद की तस्दीक के बाद ये फकीरी शानदार लगती है। तस्दीक मेहदी के बाद ये जो मुखालिफत होती है वो बड़ी मीठी मीठी लगती है। तस्दीक मेहदी के बाद ये जो शहादत होती है वो एक आदत सी लगती है। तस्दीक मेहदी के बाद ये जो हिजरत होती है वो एक सहूलत दिखती है। तस्दीक मेहदी के बाद ये उजलत पर्दा नशीनी ये उजलत एक उजाला लगती है। तस्दीक मेहदी के बाद अगर कहा जाए, अगर ये कहा जाए तो मैं कहूँगा कि मेहदी में मोहम्मद की सूरत दिखती है और ये कौम मेहदी माउद फरिश्तों की जमात लगती है। ये किसी मैदवी का बयान नहीं है, ये गैर मैदवी ने फरमाया था। मौलाना अबुल कलाम आजाद ने अपने तस्करे में खुला खुला फरमा दिया, अरे जब इन्हें देखते हैं तो ऐसा लगता है ये कौम अल्लाह के फरिश्तों की कौम है और जमीन की तहारत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें नाजिल कर दिया है। ये हम अकीदत में नहीं कह रहे हैं। जिसने मेहदी माउद की तस्दीक नहीं की वो हस्ती ये बात कह रही है। तो मालूम हुआ कि तमाम इबादत मेहदी माउद की तस्दीक के बाद एक मुकम्मल लगती है। और जब शहीनशाह हजरत मेहदी माउद अलैहिस्सलाम का जिक्र छिड़ता है, कहीं भी दुनिया के किसी कोने में भी मेहदी माउद का जिक्र छिड़ता है तो ये फरिश्तों की भी तवज्जो इधर ही होती है, तमाम अंबियाओं की तवज्जो भी यही होती है, औलिया की तवज्जो भी होती है, चांद और सूरज की तवज्जो भी होती है, सितारों की तवज्जो भी होती है, तमाम मखलूकात की तवज्जो वही होती है जहाँ कलीमतुल्लाह का तस्करा छिड़ता है। अरे क्यों नहीं होगी, जब तस्करा छिड़ता है खलीफतुल्लाह का तस्करा छिड़ता है, बादशाह कायनात का तस्करा छिड़ता है, तो बादशाह के खादिम होते हैं तमाम उम्मत, तमाम सारी दुनिया मेहदी माउद के खादिम है। और जब मेहदी माउद का जिक्र छिड़ गया तो तमाम के तमाम की तवज्जो यही हो गई। ऐसा ना समझे कि आज सिर्फ इतने ही लोग मौजूद हैं, नहीं ऐसा नहीं है, और बहुत सारे लोग मौजूद हैं। इमाम शायख कासिम अलैहि रहमा फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने 18,000 मखलूकात को पैदा फरमाया है, जिसमें से 12,000 पानी में रहते हैं, 6,000 जमीन पर रहते हैं। तो तमाम पानी और तमाम जमीन के मखलूकात की तवज्जो यही है, क्योंकि यहाँ मेहदी माउद अलैहिस्सलाम का जिक्र चल रहा है। आपकी शान में मुख्तसर तकरीरें चल रही है, रसूलुल्लाह की शान में नात हुई है, मेहदी माउद की शान में नात हुई है, अल्लाह तबारक व तआला के कलाम की अब तिलावत हुई है। इसीलिए ये ना समझे कि इतने ही मौजूद हैं, नहीं, बहुत लोग इस जलसे को इंशाअल्लाह देख रहे हैं, हर मखलूक इस जलसे को देख रही है। और अल्लाह तबारक व तआला ने हम पर और रहम फरमाया, इंसानों पर और रहम फरमाया कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने किताबें नाजिल फरमाई, अपनी जानिब से किताबें नाजिल फरमाई, तो उन्हें आसान करने के लिए, ऐसा ना हो कि लोगों को तकलीफ हो जाए, तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी जानिब से अंबियाओं को महफूज फरमाया। तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जुबूर को दाऊद अलैहिस्सलाम ने लोगों पर आसान कर दिया। फिर तौरात को हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने लोगों पर आसान कर दिया। फिर इंजील को हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने लोगों पर आसान कर दिया। फिर कुरान
मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों पर आसान कर दिया, जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शरीयत को लोगों पर आसान कर दिया, अब फिर उनके बाद महदी माऊद ने आकर ऐसा बड़ा कारनामा कर दिया कि महदी माऊद ने उसी मोहम्मद मुस्तफा की विलायत को लोगों पर आसान कर दिया। शरीयत को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसान कर दिया तो महदी माऊद अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह की विलायत को आसान भी किया और आम भी किया। इसलिए महदीमत फरमाते हैं, बंदे का आना इसलिए हुआ है कि जो है काम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलायत के है वो बंदों के सामने बयान करे। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कुरान समझाया और फिर हमें शिर्क और बिदअत से बचा कर, कुफर से बचा कर इस्लाम की तरफ ले आए। तो तमाम सहाबा खुश हैं कि वो बुतपरस्ती से दूर हो गए और अल्लाह तबारक व तआला एक वाहिद अल्लाह की इबादत करने लगे। तो तमाम लोग खुश हैं कि मुसलमानों की आबादी बढ़ते जा रही है धीरे धीरे। वो जो पर्दे हायल थे, वो जो पर्दे लोगों की आंखों के सामने हायल थे, वो धीरे धीरे हटते जा रहे हैं, हटते जा रहे हैं। लेकिन अचानक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खबर देते हैं, एक पेशेंट वही रसूलुल्लाह कर रहे हैं। इस हदीस की रिवायत सही मुस्लिम जिल्द नंबर 3 हवालों से गुफ्तगू की जा रही है। किसी को किसी हदीस के ताल्लुक से कोटेशन वगैरह चाहिए तो बिना झिझक बंदे के पास आकर ले सकते हैं। सही मुस्लिम जिल्द नंबर 3 किताबुल फितन हदीस नंबर 7174 सफ़ा नंबर 618 हज़रत उसामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने मुनव्वरा के बास खलों में से ऊंची जगहों में से एक ऊंची जगह पर चढ़ गए और वहां से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हल तरौना मा अरा इन्नी लारा मवाकिला फितानी खिलाला बुयूतिकुम कमा वाकिलिल क़दरी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सहाबा मौजूद हैं, रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं, क्या तुम वो देख रहे हो जो मैं देख रहा हूँ, जहाँ से पूरा मदीना दिख रहा है। तो सहाबा ने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें तो कुछ नज़र नहीं आ रहा सिवाय मदीने शहर के घर लोग वगैरह दिख रहे हैं। तो रसूलुल्लाह आप हकीकत बयान कर रहे हैं, रसूलुल्लाह फरमाते हैं, मैं फितनों के गिरने की जगहों को इस तरह देख रहा हूँ जिस तरह तुम्हारे घर में बारिश के गिरने की जगहें होती है, उस तरह मदीने मुनव्वरा में फितने अनकरीब दाखिल होने वाले हैं। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद ये फितने मदीने मुनव्वरा जैसी मुकद्दस जगह पर भी फितने दाखिल होने वाले हैं। तो जो लोग ये हमसे पूछते हैं कि भाई आप मैदानी हैं, आप ऐसी नमाज पढ़ते हैं, रफ़ेदे नहीं करते हैं, ये नहीं करते हैं, वो नहीं करते हैं, हालांकि मदीने में तो ऐसा किया जाता है, अरे देखो रसूलुल्लाह क्या फरमा रहे हैं कि मदीने में अनकरीब फितने दाखिल होने वाले हैं। तो पहली पेशेंट ने रसूलुल्लाह ने फरमा दी, अब दूसरी पेशेंट ने रसूलुल्लाह इशारा फरमाते हैं, इब्ने माजा सहासत्ता की हदीस इब्ने माजा जिल्द नंबर 2 हदीस नंबर 2008 शिद्दा बिन हज़रत शिद्दा बिन उबैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इसके रावी हैं, आप फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मुझे अपनी उम्मत पर सबसे ज्यादा डर शिर्क का है, सबसे ज्यादा डर शिर्क का है। फिर फरमाते हैं, मैं ये नहीं कहता कि तुम लोग सूरज या चांद की पूजा करने लगोगे, सूरज या चांद को पूजने लगोगे, नहीं मैं ये नहीं कहता। ये तो बुतपरस्ती है, ऐसा तो तुम लोग नहीं करोगे। फिर पूछा फिर आखिर क्या है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वलाकिन अमालन बिगैरिल्लाही वशहवतन कुफियतन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो गैरल्लाह के लिए अमल करेंगे और पोशीदा तौर पर अपने दिलों में पोशीदा तौर पर गुनाहों की ख्वाहिश करेंगे। तो इबादत होगी वो गैरुल्लाह के लिए होगी, नमाज जो पढ़ी जाती है वो गैरुल्लाह के लिए दिखाने के लिए पढ़ी जा रही है और दिखावे में कुछ और है,
लेकिन अपने दिल में क्या है, पोशीदा तौर पर क्या कर रहे हैं, गुनाहों की ख्वाहिश कर रहे हैं। फिर एक और हदीस में इब्ने माजा की रसूलुल्लाह इरशाद फरमाते हैं वो शिर्क खफी है। फिर पूछा शिर्क खफी क्या है या रसूलुल्लाह, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आदमी मुसल्ले पर खड़ा होकर नमाज पढ़ता है और बहुत ही उम्दा तरीके से, बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही बेहतरीन तरीके से नमाज पढ़ता है ताकि लोग उसकी नमाजों को देखें। तो ये क्या है, शिर्के खफी है। पहले तो देखा कि मदीने में कितने दाखिल हो रहे हैं, फिर देखा कि शिर्क की जो है रसूलुल्लाह को डर है, ये नहीं कि चांद सूरज को नहीं। फिर देखा कि नमाज इसीलिए पढ़ी जा रही है कि लोगों को दिखाएं, तो मालूम होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा फरमाने के बाद भी ये इम्कानात नज़र आ रहे थे हदीस सहासत्ता से कि रसूलुल्लाह की उम्मत में फितने दाखिल होने वाले हैं। अब तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कब आएंगे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हदीस सहासत्ता से मालूम होता है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब दज्जाल निकल जाएगा, जब दज्जाल जाहिर हो जाएगा, जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल होकर दज्जाल को मारेंगे और उम्मत को, उम्मत मोहम्मदिया को दज्जाल से बचाएंगे, कब हो रहा है, आखिरी वक्त में हो रहा है। लेकिन ये जो दरमियानी वक्त है, उम्मत का जो दरमियानी हिस्सा है, उसमें जो जो होने वाला है वो शिर्क खफी से कौन बचाएगा, इसके बारे में रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमाया है, वो दुनिया की मोहब्बत से कौन बचाएगा, वो माल की मोहब्बत से कौन बचाएगा, वो तकब्बुर से कौन बचाएगा, वो आदत से कौन बचाएगा, वो बिदअत से कौन बचाएगा, वो रुसूमात से कौन बचाएगा। तो रसूलुल्लाह ने फरमाया ऐ उम्मत मोहम्मदिया घबराने की जरूरत नहीं, लो मैं एक पेशेंट वही करता हूँ। रसूलुल्लाह ने फरमाया मिश्का शरीफ की हदीस नंबर 6026 है, 6025 है, रसूलुल्लाह फरमाते हैं कैफा तहलिकु उम्मतिन अना फी अव्वलिहा वैसा इब्ने मरियम फी आखिरिहा वल महदी मिन अहले बैत फी वसतहा, मैं अव्वल में हूँ ईसा आखिरी में है और महदी मेरे अहले बैत से उसके दरमियान में है। इसीलिए ये जो दरमियानी अरसा जो गुजर रहा है उसमें हजरत महदी अलैहिस्सलाम आकर लोगों को ये तमाम शिर्क से, ये तमाम बिदअत से, दुनिया की मोहब्बत, माल की मोहब्बत, तकब्बुर से बचाने के लिए ही इमाम महदी माऊद अलैहिस्सलाम का ज़हूर हुआ है। तो मालूम होता है कि रसूलुल्लाह की उम्मत में तीन खलीफे, पहले तो खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह के खलीफे, फिर महदी माऊद भी अल्लाह के खलीफे, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह ताला के खलीफे हैं। तो वो बंदा हलाकत से बचता है जो इन तीनों की पैरवी करे। अगर ईसा अलैहिस्सलाम का वक्त मिल गया तो ईसा अलैहिस्सलाम की पैरवी करे, रसूलुल्लाह का वक्त है तो रसूलुल्लाह की पैरवी करे, इमाम महदी माऊद का वक्त है तो इमाम महदी माऊद अलैहिस्सलाम की पैरवी करे। अब गैर मदनियों के अकीदे की तरफ आगे बढ़ रहा हूँ, बड़े गौर से सुनिए, आज का उनवान इज्तिमाए महदी अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम है। यानी ये जो अकीदा लोगों ने अपने दिलों में दार रखा है कि इमाम महदी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दोनों एक ज़माने में आने वाले हैं, उस पर बड़ी तफसीली गुफ्तगु आज इंशाअल्लाह होने वाली है। उम्मत के चंद गुमराह लोगों का, गुमराह लोगों का यह ख्याल है कि हज़रत महदी अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की दोनों एक ज़माने में आएंगे। पहले इमाम महदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा, फिर वो मक्का तशरीफ ले जाएंगे, वहाँ लोग उन पर बैत करेंगे, हमारा अकीदा नहीं है, उनके अकीदे के मुताबिक बात कर रहा हूँ, वहाँ पर लोग उनसे बैत लेंगे, फिर वहाँ से महदी माऊद उनके शाम जाएंगे, तो वहाँ पहुँचने के बाद दज्जाल निकलेगा, फिर दज्जाल निकलने के बाद ईसा अलैहिस्सलाम नाज़िल होंगे और ईसा अलैहिस्सलाम महदी माऊद अलैहिस्सलाम की इख्तिदा में नमाज पढ़ेंगे और फिर दोनों मिलकर, दो खलीफे मिलकर दज्जाल को कत्ल करेंगे। ये हुई उनकी बात, उनका अकीदा। अब हम इस पर जवाब दे रहे हैं, हम ये कहते हैं कि वो अमीर जिसको आप हज़रत महदी माऊद समझते हैं वो किसी सही हदीस से साबित नहीं है कि हज़रत महदी माऊद की इख्तिदा में ईसा अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ेंगे या ईसा अलैहिस्सलाम की इख्तिदा में इमाम महदी माऊद नमाज पढ़ेंगे। पहली दलील इब्ने माजा की है
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یکون فی امت المہدی، میری امت میں مہدی پیدا ہوں گے، اگر وہ دنیا میں بہت کم رہے تو 7 سال رہیں گے، ورنہ 9 برس رہیں گے، ورنہ 9 سال رہیں گے، ان کے زمانے میں میری امت اس قدر خوشحال ہوگی کہ اس سے پہلے کبھی نہ ہوئی ہوگی، مہدی موت کی وقت پہ اتنی خوشحال ہوگی کہ اس سے پہلے کبھی اتنی خوشحال امت نہیں ہوئی ہوگی۔ زمین کا ان کے زمانے میں یہ عالم ہوگا کہ جس قدر اس میں پھل پیدا کرنے کی صلاحیت ہے، سب پیدا کر دے گی، تمام پھل پیدا کر دے گی اور کوئی پھل اپنے اندر باقی نہ رکھے گی۔ مال کا ڈھیر مہدی موت کے سامنے رکھا ہوگا کہ کوئی آ کر کہے گا یا مہدی عطا علی، اے مہدی علیہ السلام مجھے دو، تو مہدی موت فرمائیں گے جتنا چاہے لے لو۔ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن کو ہی فرمائے ہیں، مہدی موت کے زمانے میں زمین تمام پھل اگا دے گی، مال ڈھیر سارا ہوگا۔ پہلی علامت مہدی موت کی دیکھ لی، اب پھر دجال کی علامت بھی رسول اللہ نے بیان فرما دی۔ اب دجال کی علامت دیکھتے ہیں، سنن ابن ماجہ کی یہ حدیث ہے، حدیث نمبر 778، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں دجال یہ ظہور سے 3 سال تک قحط ہوگا، یعنی بارش نہیں ہوگی، قحط ہوگا، زمین پوری سوکھی پڑ جائے گی۔ پہلے سال اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان کو 1/3 بارش روکنے کا حکم دے گا اور زمین کو 1/3 پیداوار روکنے کا حکم دے گا۔ پھر دوسرے سال اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان کو 2/3 بارش روکنے کا حکم دے گا اور پھر زمین کو 2/3 پیداوار روکنے کا حکم دے گا۔ پھر تیسرے سال اللہ تبارک و تعالیٰ آسمان کو حکم دے گا کہ ایک خطرہ بھی زمین پر نہ پڑے اور زمین کو حکم دے گا کہ ایک پھل بھی تو نہ اگائے اور تمام چوپائے ہلاک ہو جائیں گے۔ یہ ہوئی دجال کی علامت، وہ تھی مہدی موت کی علامت، یہ تھی دجال کی علامت۔ اب جو لوگ کہتے ہیں کہ امام مہدی ملک شام جائیں گے پھر دجال ظاہر ہوگا، دجال نکلے گا، یعنی معلوم کیا ہو رہا ہے، امام مہدی دنیا میں موجود ہیں، خلیفۃ اللہ اس دنیا میں موجود ہیں، زمین پر سانس لے رہے ہیں، اور ویسے ہی اسی وقت پہ دجال بھی نکل آ رہا ہے۔ تو رسول اللہ نے تو کیا فرمایا ہے، مہدی کی علامت یہ ہے کہ تمام بارش برسا دے گی، تمام پھل اگا دے گی۔ دجال کی علامت کیا ہے، بارش روک لے گی اور پھل بھی روک لے گی۔ اور اگر مہدی موت کی وقت میں، مہدی موت کی حیات میں اگر دجال نکل جائے تو یہ خلیفۃ اللہ کی شان میں گستاخی ہوگی۔ اسی لیے رسول اللہ نے فرمایا کیفا تعالی تو امتی انا فی اولھا ویسا ابن مریم فی آخرھا والمہدی من اہل بیتی فی وسطھا۔ سبحان اللہ، یہ دجال کی علامت، یہ مہدی موت کی علامت۔ کیسے ہو سکتا ہے کہ دونوں ایک وقت میں آ جائے؟ نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وقت کا تعین فرما دیا ہے، مہدی درمیان میں ہے، عیسیٰ آخر میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول ہے۔ اب پھر دوسری دلیل بھی سن لیں۔ اب گمراہ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ حضرت مہدی علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دونوں ایک ہی زمانے میں ہوں گے، اور حضرت مہدی موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اقتداء میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام نماز ادا کریں گے۔ اور ان کی دلیل وہ پیش کرتے ہیں صحیح مسلم جلد نمبر 1 حدیث نمبر 392، یہ دو حدیثیں ہمارے سامنے پیش کی جاتی ہیں، 390 پیش کی جاتی ہے، کہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ حق کے لیے لڑتا رہے گا یہاں تک کہ قیامت آ جائے گی، اور جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے تو فرمائیں گے، تو وہاں کا امیر جو ہوگا، وہ مسجد کا امیر جو ہوگا، وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرمائے گا تعال صلی لنا، آئیے نماز پڑھائیے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام ارشاد فرمائیں گے لا ان بعضکم علی بعض عمرہ تقریمۃ ھذہ الامۃ، نہیں، تو انہیں فرمائے گا نازل ہوئے
तनवीर ने फरमाया आइए नमाज पढ़ाइए, ईसा अलैहि सलाम ने इरशाद फरमाया नहीं मैं नहीं पढ़ाऊंगा, बल्कि तुम्हारी उम्मत में तुम बाज़ों के इमाम हो, जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इस उम्मत को शर्फ अता किया है। तो लोग कहते हैं कि यह अमीर से मुराद इमाम महदी है, अमीर अल महदी, और हद यहाँ तक भी आगे बढ़ गई है। मैंने हालात में देखा है, पहले जब हमारे मुर्शिदीन तकरीर करते थे, मैंने तकरीर में सुनी है उमान पर, तो कहते थे कि ये तमाम चीज तर्जुमे में की जा रही है, तर्जुमे में अमीर अल महदी लगाया जा रहा है। लेकिन अब उनकी हिम्मत यहाँ तक भी बढ़ गई है कि एक बुक छापते हैं, छोटी सी किताब छापते हैं जिसका नाम मेहदी मौत का ज़हूर या कुछ भी रखते हैं, और उसमें खुला खुला लिख देते हैं अमीर अल महदी। अरबी अल्फाज में भी गुस्ताखी हो रही है, एडिशन सब्ट्रैक्शन हो रहा है, यहाँ तक भी उनकी हिम्मत आगे बढ़ गई है। बहरहाल हदीस के असल किताबों में तो हाथ नहीं लगाया, लेकिन छोटे छोटे किताबें छाप कर लोगों को गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। तो अब हमारी दलील सुन लें कि वो अमीर से मुराद इमाम महदी नहीं है। तो पहली दलील हम देते हैं कि आप कहते हो कि अमीर से मुराद अमीर अल महदी ही है, इमाम महदी ही है, भाई अमीर से मुराद इमाम महदी ही क्यों लिया जाए? हजरत ईसा अलैहि सलाम भी तो अमीर हैं, उम्मत के इमाम हैं। अब दलील सुन लें, इब्ने माजा जिल्द नंबर 2 किताबुल फितन हदीस नंबर 1879 किताब में यहाँ मौजूद है, 1879। अब हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया ला तकूमु सादु हत्ता यंज़िला ईसा इब्न मरियम हकमन मुफ्सितन व इमामन। सुल्ला फरमाते हैं कयामत उस वक़्त तक नहीं आएगी जब तक कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हाकिम बनकर, आदिल बनकर और इमाम बनकर नाजिल ना हो जाए। तो मालूम हुआ कि इमाम से मुराद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी हो सकता है, हजरत इमाम महदी मौजूद क्यों है? तो हमारा ये चैलेंज है कि वो इमाम से मुराद इमाम महदी हो ही नहीं सकते। अब फिर उसके बाद की भी दलील सुन ले, चौथी दलील सही मुस्लिम किताबुल ईमान हदीस नंबर 391-392 रसूल अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कैफा अंतुम इज़ा नज़ला इब्नु मरियम फीकुम फा अम्माकुम। रसूलुल्लाह फरमाते हैं उस वक़्त तुम्हारी क्या शान होगी जब ईसा अलैहिस्सलाम तुम में नाजिल होंगे और तुम्हारी इमामत फरमाएंगे। तो मालूम होता है कि ईसा अलैहिस्सलाम खुद नाजिल हो रहे हैं और फिर खुद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ा रहे हैं। तो ये जो तमाम चीज घड़ी जा रही है उम्मत में कि इमाम महदी नमाज पढ़ाएंगे, इमाम महदी के पीछे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नमाज पढ़ाएंगे, ये बेबुनियाद बात है। इस पर हमारे नौजवानों की से ताकीद है, इस पर कभी भरोसा नहीं करना चाहिए। याद रखें नौजवान, बेंगलुरु के नौजवान, चनपटना के नौजवान, याद रखें कि हमारे बुजुर्गों ने इमाम महदी अलैहिस्सलाम की तस्दीक यूं ही होटलों में बैठकर चाय पीते पीते नहीं की, या दस्तरखान पर बैठकर खाना खाते खाते नहीं किया, या चबूतरों में बैठकर नहीं किया। अरे बड़ी तहकीक के साथ, जद्दोजहद के साथ पूरी कुरान को छाना, फिर पूरी हदीस को छाना और फिर महदी मौत की सोहबत में रहकर तस्दीक की है। तो ऐसा नहीं कि तुमको कोई दोस्त आकर बता दे कि भाई देखो ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र महदी मौत के साथ हो रहा है और तुम कहते हो कि इमाम महदी और हजरत ईसा हजरत महदी मौत आकर चले गए, लेकिन हदीस तो कह रही है कि बाद में आने वाले। नहीं, ऐसा नहीं है। जरा सीरतें उठाकर तो पढ़ो तो मालूम होगा कि कौन से बुजुर्ग ने कैसा कैसा आजमा कर तस्दीक की है। किसी को पत्थरों ने गवाही दी, किसी को काबुतुल्ला में गवाही मिली, किसी को शर्फ मोहर विलायत के बाद तस्दीक मिला। बहरहाल हर किसी को अलग अलग तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने महदी मौऊद अलैहिस्सलाम की तस्दीक से मुशर्रफ फरमाया है। अब फिर उनवान की तरफ पढ़ता हूँ, पांचवी दलील अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया फतेह खुस्तुन दुनिया के बाद। सही मुस्लिम की हदीस है, हदीस नंबर 7207। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया फतेह खुस्तुन दुनिया के बाद जब मुसलमान
माले गनीमत तकसीम कर लेंगे और अपनी तलवारें जैतून के झाड़ पर लटका कर बैठे होंगे। अचानक शैतान चीख मार कर कहेगा कि तुम्हारे बाल बच्चों के पास जाओ, वहां दज्जाल आ गया है। तो मुसलमान जब ये आवाज सुनेंगे तो जल्दी जल्दी उठेंगे और अपने घरों की तरफ भागेंगे। जब वो मुल्के शाम पहुंचेंगे, जब अपने वतन मुल्के शाम पहुंचेंगे, तब मालूम होगा कि वो चीख शैतान की थी और वो झूठी खबर थी। और जब मुल्के शाम में दाखिल होने के बाद दज्जाल निकलेगा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जब दज्जाल निकलेगा और मुसलमान उससे लड़ने के लिए, उससे मुकाबला करने के लिए अपने सफ़े दुरुस्त करते होंगे और नमाज कायम की जाएगी, तो अचानक हजरत ईसा अलैहिस्सलाम नाज़िल होंगे। रसूलुल्लाह फरमाते हैं, इज़ा उक़ीमु सलाता फ़यन्ज़िलु ईसा इब्न मरियमा फ़अम्माहुम, जब मुसलमान नमाज कायम करने के लिए सब पर खड़े होंगे, अचानक ईसा अलैहिस्सलाम नाज़िल होंगे और वह मुसलमानों को, वह तमाम जमात को नमाज पढ़ाएंगे। अब बताएं इसमें क्या मैदी मौत का जिक्र है? क्या कहीं मैदी मौत का जिक्र आपने सुना? नहीं, ईसा अलैहिस्सलाम नाजिल भी हो गए और ईसा अलैहिस्सलाम तमाम सबको, तमाम लोगों को नमाज भी पढ़ा दी। अब यहाँ कहाँ मैदी मौत अलैहिस्सलाम का जिक्र है? कहीं भी मैदी मौत अलैहिस्सलाम का जिक्र नहीं है। अब छठी दलील सही मुस्लिम से मालूम होना चाहिए कि हजरत मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह के खलीफे हैं। खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इब्न माजा की जिल्द नंबर 2 हदीस नंबर 1885 में इरशाद फरमाते हैं, जब तुम देख लो कि मेहदी आ गए हैं, जाओ उनके पास और बैत करो, क्योंकि वो अल्लाह के खलीफे मेहदी हैं। फ़ैन खलीफतुल्लाहिल मेहदी, हजरत मेहदी माऊद अल्लाह के खलीफे हैं। और उसी तरह हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी अल्लाह के खलीफे हैं। कुरान और हदीस से साबित है, हदीस भी है कि रसूलुल्लाह फरमाते हैं ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के खलीफे बनकर इस उम्मत में नाजिल होंगे। तो दोनों भी खलीफतुल्लाह हैं, खलीफतु रसूल नहीं, खलीफतुल्लाह अल्लाह के खलीफे हैं, दोनों भी खलीफे हैं। अब छठी दलील सही मुस्लिम शरीफ की जिल्द नंबर 2 हदीस नंबर 4776 अबू सईद अल-खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, इज़ा बुया लि खलीफतैनि फ़क़्तुलुल आक़रा मिन्हुमा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मालूम था कि अंकरी उम्मत में ऐसे ऐसे लोग भी आ जाएंगे जो इमाम महदी और हज़रत ईसा को एक ज़माने में ठहराएंगे और अपना अकीदा रखेंगे कि नहीं, ये तमाम महदी मौत झूठे हैं, नऊज़ु बिल्लाह। अरे महदी मौत तो आखिर में आने वाले हैं, दोनों मिलकर दज्जाल को खत्म करेंगे। इसीलिए रसूलुल्लाह ने इरशाद फरमा दिया, जब दो खलीफे की एक ज़माने में बैत की जाए तो पहले का मानो और दूसरे का खत्म कर दो। और तुम कहते हो कि दोनों को मानो आखिर में, हालांकि रसूलुल्लाह फरमाते हैं पहले तो मानो और दूसरे का खत्म कर दो, क्योंकि पहले के होते हुए दूसरे की खिलाफत झूठी होगी, दूसरे की खिलाफत हरगिज़ सही ना होगी, उसकी कोई सनद ना होगी। इसलिए रसूलुल्लाह ने खुले खुले अल्फाज़ में फरमा दिया, दो खलीफे एक वक्त में आ जाए तो पहले को मानो और दूसरे का खत्म कर दो। अब जब ये हदीस हम लोगों के सामने पेश करते हैं तो वह हमारे सामने अर्ज करते हैं कि भाई, पहले के ज़माने में दो पैगंबर आया करते थे, दो पैगंबर एक वक्त में आया करते थे। और दाऊद अलैहिस्सलाम, आप ही ने कहा है कि पैगंबर अल्लाह के खलीफे होते हैं, ये तो अकीदा है कुरान से कि हर पैगंबर अल्लाह का खलीफा होता है। तो ऐसा है कि पहले रसूलुल्लाह से पहले बहुत सारे पैगंबर आकर जा चुके हैं जो एक वक्त में एक ही जगह पर थे। तो भाइयों समझिए कि वो जो हुआ है वो उन पैगंबरों की शरीयत में जायज था, और अब शरीयत ये कह रही है कि रसूलुल्लाह फरमाते हैं हमारी उम्मत में ऐसा नहीं होगा, दो खलीफे एक वक्त पर नहीं आ सकते। पहले की शरीयतों में था, अब के शरीयत में नहीं है। तुम ये शरीयत के हो या वो शरीयत के हो कि जाओ बिना रुकू के नमाज पढ़ो? शरीयत मुस्तफा भी के हो, इसीलिए रसूलुल्लाह ने जो शरीयत मुकर्रर की है वैसा तुम्हारा अकीदा रखो। तो मालूम होता है कि जो तमाम चीज़ घड़ी जा रही है वो सिर्फ और सिर्फ तर्जुमे में
दखल अंदाजी करके लोगों को गुमराह किया जा रहा है। अक्सर लोग अरबी नहीं जानते और उर्दू पढ़ लिया करते हैं, इसलिए उर्दू में डाल लेते हैं अमीर अल महदी, तो मान लेते हैं कि भाई अरे नहीं, ईसा अलैहि सलाम के साथ इमाम महदी का दौर है और हम तो गलत रास्ते पर, नऊज़ुबिल्लाह। नहीं, इल्म हासिल करिए। इसीलिए महदी मौऊद ने फरमाया कि सोहबत सादिकीन फर्ज, सोहबत सादिकीन में रहो। कोई भी हदीस पढ़ते हो समझ में नहीं आती तो मुर्शिद से इसका मुतालिया करो, मुर्शिद से पूछो कि ये मुझे समझ में नहीं आया, ये मुझे समझाएं, आप मुझे समझाएं तो वो आप तो बखूबी समझाएंगे। आप तो खुद को पूरी नॉलेज नहीं, आप जब आप हदीसें, हैदराबाद शहर में तो ऐसा ही हो रहा है कि बच्चे को नमाज का तरीका नहीं मालूम। हालांकि बात है घर में बच्चे का डिस्कशन हुआ था, बच्चा मैदा की ही था, धीरे धीरे भटकना शुरू किया तो बच्चे को गुसल का तरीका भी नहीं मालूम। मालिमान बच्चे के हाथ में बुखारी है, गुसल का तरीका भी नहीं मालूम। बच्चे के वहाँ कोई शायद है, बच्चे के हाथ में बुखारी है, बुखारी लेकर बंदे से जो है बात करने, बहस करने आ गए। तो ऐसा ही होता है कि नॉलेज नहीं होने के कारण बुखारी ले लेते हैं हदीस, रफ़ैदन की हदीस है, हम रफ़ैदन नहीं करते, ये क्या तो भी है, ये गलत है, हम लोग गलत रास्ते पर हैं तो रफ़ैदन करना स्टार्ट कर देते हैं। ऐसा नहीं, पहले इल्म हासिल करना ज़रूरी है और उसके बाद अपने मुर्शिद से रब्त रखें, मुर्शिद से सोहबत इख्तियार करें, उसके बाद मालूम होगा कि हक़ क्या है और गलत क्या है। तो आका अलैहिस्सलाम की तमाम हदीसों से ये साबित किया जा सकता है कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक ज़माने में नहीं आ सकते। अब फिर लोग इमाम महदी मौऊद अलैहिस्सलाम को क़यामत की कुबरा निशानियों में, कुबरा निशाने में इमाम महदी मौऊद अलैहिस्सलाम का जिक्र करते हैं। याद रखिए क़यामत की दो अलामत है, अलामत कुबरा, अलामत सगरा। तो अलामत सगरा छोटी अलामत और अलामत कुबरा बड़ी अलामत। तो बड़ी अलामतों में महदी मौऊद का जिक्र करते हैं और बड़े बड़े उलमा टीवी पे, यहाँ पे, वहाँ पे जब तकरीरात करते हैं तो एक हदीस को लोगों के सामने बयान करते हैं। बंदे ने खुद देखा है कि इंटरनेट पे सेम हदीस को डाला गया लेकिन हदीस में दो अलामतों का इजाफा कर दिया गया, एडिशन कर दिया गया। हालांकि बंदे के पास किताब है, किताब में सिर्फ 10 हदीसों का जिक्र है। तो हदीस कुछ ऐसी है, सही मुस्लिम जिल्द नंबर 3 हदीस नंबर 7214 किताबुल फितन, हुज़ैफ़ा बिन उसैद अल-ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि जिस वक्त हम बातें कर रहे थे आका अलैहिस्सलाम हमारे पास तशरीफ़ लाए, आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया तुम क्या बातें कर रहे हो, आप क्या बातें कर रहे हो? तो सहाबा ने इरशाद फरमाया रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम क़यामत के मुतालिक बातें कर रहे हैं, क़यामत के निशानियों के मुतालिक बातें कर रहे हैं। तो रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया याद रखो क़यामत उस वक़्त तक नहीं आएगी। रसूलल्लाह फरमा रहे हैं क़यामत उस वक़्त तक नहीं आएगी जब तक तुम उसके मुतालिक 10 निशानियां ना देख लो। पहली निशानी रसूलल्लाह फरमाते हैं अव्वल दुखाना दुवम व दज्जाला व दाबता व तुलू शम्सी मिन मगरिबा व नुसू व नुज़ूल ईसा इब्न मरियम व याजुजा व माजुजा व सलासा खुसूफिन खुसूफिन बिल मशरिकी खुसूफिन बिल मगरिबी व खुसूफिन बिल जज़ीरतिल अरबी व आखिरु ज़ालिका नारुन। रसूलल्लाह ने फरमाया सबसे पहली निशानी एक धुआं का निकलना है, पहली निशानी धुआं का निकलना है। और फिर दूसरी निशानी रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दूसरी निशानी दज्जाल का आना है, फिर तीसरी निशानी ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल है, फिर चौथी निशानी क्या है? रसूलल्लाह ने फरमाया सूरज के मगरिब से तुलू होना, फिर फरमाया दावत अर्ज का निकलना, फिर फरमाया तीन जगह पर जलजले आएंगे, पहला जलजला आएगा मगरिब में, फिर एक मशरिक में, फिर एक जजीरे अरब में आएगा और आखिरी 10वीं निशानी रसूलल्लाह ने फरमाया कि मशरिक से आग निकलेगी जो लोगों को हंकार कर महशर की तरफ ले जाएगी। तो क्या कहीं आपने महदी अलैहिस्सलाम का नाम देखा नहीं? हालांकि यही हदीस हदीस नंबर भी 7214 ही है और इंटरनेट पर उसे इस तरह डाला गया है कि 11वीं निशानी 9वीं निशानी इमाम महदी का ज़हूर, 12वीं निशानी काबतुल्ला की जो है काबतुल्ला को जो है गिरा दिया गया, दो निशानियों का इजाफा। अब बताइए कहां पर सही मुस्लिम में इसका जिक्र है? कहीं पर भी जिक्र नहीं है, लेकिन फिर भी लोगों को अब
अपने अकीदे की तरफ मायल करने के लिए इमाम मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम को कयामत की कुबरा निशानियों में दाखिल कर लिया गया? नहीं, इमाम मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम की अलामत कयामत के कुबरा निशानियों में हरगिज नहीं है। अब इसके बाद इमाम मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम से कबल आपसे तकरीबन 200 साल पहले एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे, बहुत बड़े जय्यद आलिम, बहुत बड़े आलिम जिनका नाम अल्लामा सादत अल्लामा सादुद्दीन तख्ताजानी रहमतुल्लाही अलैह। आपका गुजर भी दुनिया से हुआ, आपने भी इल्म हासिल किया, अहले सुन्नत व जमात का अकीदा आपने लोगों के सामने लिखा, पेश किया, तो आपने एक किताब लिखी शराए मकासिद। शराए मकासिद में ये दलील को याद रखें, यह दलील हमारी लिखी हुई नहीं है, यह दलील अहले सुन्नत जमात के मोतबर आलिम, बहुत बड़े बुजुर्ग आलिम, जय्यद आलिम जो इमाम मेहदी से पहले गुजर चुके हैं, उन्होंने अपनी किताब में जिल्द नंबर 2 सफा नंबर 308 किताब का नाम याद रख लिया शराए मकासिद। आप अल्लामा तख्ताजानी अलैहिर्रहमा फरमाते हैं, यह जो कहा जाता है, यह जो कहा जाता है कि ईसा अलैहिस्सलाम इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की इख्तिदा में नमाज पढ़ेंगे या इमाम मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की इख्तिदा में नमाज पढ़ेंगे, ये बेअसल बात है, ये बेसनद बात है, इस पर कोई कुछ भी भरोसा नहीं किया जा सकता। तो सुन्नी जमात के आलिम का फैसला है कि नहीं, ये जो बात गढ़ी जा रही है कि दोनों एक साथ आएंगे, एक के पीछे एक नमाज पढ़ेगा या ये उनके पीछे नमाज पढ़ेंगे, बेसनद बात है, इस पर भरोसा हरगिज नहीं किया जा सकता। तो नौजवानों, ये याद रखो कि इमाम मेहदी माऊद अलैहिस्सलाम का वक्त दरमियानी वक्त है और आप आखिर में आने वाले नहीं हैं। और दो खलीफों के तालुक से एक और दो दलीलें बंदे के पास मौजूद हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ, जब खिलाफत का मसला खड़ा हुआ, तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबवी में तशरीफ फरमा है और लोग कह रहे हैं, अंसार के लोग कह रहे हैं, अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया है, अब दीन इस्लाम को किसी ना किसी खलीफे की ज़रूरत है, किसी ना किसी को हेड बनने की ज़रूरत है, लेकर चलने की ज़रूरत है, तो हम में से कोई एक खलीफा बन जाएगा। तो एक साहबी दौड़ करा के हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहे कि जल्दी मस्जिद नबवी चलिए, वहाँ पर कुछ डिस्कशन हो रहा है, कुछ गुफ्तगु हो रही है खलीफत रसूल के तालुक से। अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जल्दी जल्दी आए और देखा कि अंसार के लोग कह रहे हैं कि हम में से खलीफा बन जाएगा, तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आए तो कहा कि चलो आप में से खलीफा बन जाए, हम में से खलीफा बन जाए। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पेश कर दी कि कहा रसूलुल्लाह ने फरमाया खिलाफतुल मिन कुरैश, खिलाफत मेरे कुरैश से होगी, कुरैश से होगी। तो अंसार ने खामोशी इख्तियार कर ली। फिर अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने चाहा कि उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की हाथ पर बैयत कर ले, उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मना कर दिया और कहा नहीं, आपके होते हुए मैं खलीफा कैसे बन सकता हूँ। तो जब अंसार ने कहा था कि हम में से खलीफा बन जाएगा और तुम में से खलीफा बन जाए, तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिलाफत में एक वक्त पर एक अरसे में दो खलीफे एक साथ नहीं ठहर सकते, तो अल्लाह की खिलाफत में एक वक्त पर दो खलीफे कैसे आ सकते हैं? नहीं, एक वक्त पर दो खलीफे आने का सिस्टम ही हमारे पास नहीं है। अब तुम ऐसा ईमान रखते हो तो तुम्हारा अकीदा भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों के खिलाफ है, सही मुस्लिम की हदीस के तो खिलाफ है ही है, सही मुस्लिम की सही हदीस के खिलाफ तुम अकीदा रखते हो। तो अपने अकीदे को दुरुस्त कर लो और यह अकीदा रख लो कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अब नहीं आएंगे। हम जिसको मेहदी मौत मानते हैं उनकी सीरत पढ़िए, आदिश से सहा सत्ता और इमाम मेहदी मौत से मोहम्मद जौनपुरी मेहदी मौत की सीरत को जांच कर देखिए और उसके बाद तहकीक के बाद अल्लाह अगर आपको हिदायत दे तो आप तस्दीक कर सकते हैं, क्योंकि हमारे मियाँ बंदगी में शायख उमर सिद्दीक विलायत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया था, आप मियाँ ने इरशाद फरमाया कि वही शख्स
हमारे बयान कुरान से क्या होता है, हम जो बयान कुरान करते हैं उससे क्या होता है? अरे वही शख्स ईमान लाता है, तस्दीक महजी से मुशर्रफ होता है, जिसकी रूह रोजे अजल से मोमिन है, जो रोजे अजल से मोमिन है वही लोग महदी माऊद अलैहिस्सलाम की तस्दीक से मुशर्रफ होते हैं। तो अल्लाह पर भरोसा रखकर महदी माऊद अलैहिस्सलाम की सीरत पढ़िए और देखिए कि क्या सैयद मोहम्मद जौनपुरी ही महदी माऊद है। उसके बाद अगर अल्लाह ने चाहा, अल्लाह ने हिदायत दी, तो आप भी महदी बन जाएंगे। अब आखिरी दलील, सब सहाबा बैठे हैं, कंजुल उम्माल की हदीस, कंजुल उम्माल जिल्द नंबर 7, तमाम सहाबा बैठे हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अगर तुम में से किसी की उम्र दराज हो जाए, बढ़ जाए, और तुम्हारी मुलाकात हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से हो जाए, तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मेरा सलाम कहना। तो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फिर फरमाते हैं कि भाइयों, जब अगर तुम्हारी उम्र दराज हो जाए और तुमने ईसा अलैहिस्सलाम का जमाना पा लिया, तो कहो कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको सलाम पेश किया है। और उसके साथ ये भी कहना कि बंदा अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी सलाम पेश कर रहा है, तो क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखलाक अजीमा से ये अंदाजा किया जा सकता है कि एक वक्त पर ईसा अलैहिस्सलाम भी मौजूद है और उनके साथ साथ इमाम महदी अलैहिस्सलाम भी मौजूद है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को तो सलाम पेश कर रहे हैं, और बाजुत में अरे खलीफतुल्लाह इमाम महदी माऊद जो रसूलुल्लाह की विलायत को आम करने के लिए आए हैं उनको सलाम नहीं पेश कर सकते? यकीनन अगर दोनों एक वक्त पर होते तो दोनों को भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम पेश कर देते। अरे वो रसूल जो अगर कोई 10 लोग भी बैठे होते तो अगर दाखिल होते तो 3 बस सलाम पेश करते, क्या ताकि किसी का दिल को तकलीफ ना हो, और खलीफतुल्लाह के दिल को कैसे तकलीफ दे सकते हैं? नहीं, हरगिज तकलीफ नहीं दे सकते। इसीलिए रसूलुल्लाह ने सलाम पेश नहीं किया कि वहाँ इमाम महदी है ही नहीं, तो सलाम क्यों रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलाम पेश कर रहे हैं? और क्या अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला आप कहेंगे चलो वो रसूलुल्लाह हैं, आखिरी नबी हैं, अल्लाह के हबीब हैं, उनको क्या जरूरत इमाम महदी अलैहि सलाम को सलाम पेश करने की? चलो मान लिया अपने अबू हुरैरा का मुकाम इतना बुलंद हो गया कि जो मुकाम थे तारीख खुल्फा में सूती इमाम सूती बयान करते हैं सफा नंबर 143 पे ये रिवायत दर्ज है, वो मुकाम से जो हजरत अबू बकर सिद्दीक ने जिस मुकाम से अपने कदम को पीछे हटा लिया कि जब आपको पुकारा गया या खलीफतुल्लाह, तो अबू बकर सिद्दीक ने इरशाद फरमाया अरे मुझे खलीफतुल्लाह ना कहो, मैं खलीफतुर रसूल हूँ। तो खलीफतुल्लाह का मुकाम से हजरत अबू बकर सिद्दीक ने कदम पीछे हटा लिए और क्या अबू हुरैरा का मुकाम इतना बुलंद हो गया नहीं? अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम जानना हो तो पढ़िए मसनवी, पढ़िए या हमारे कुतुब पढ़िए, या पहले के कुतुब में इब्ने अरबी की फुतवात मक्किया पढ़िए, या फुसूदुल हकम पढ़िए, या बंदा नमाज की जामे अल कलीम पढ़िए, या बंदा नमाज के वालिद साहब की किताब पढ़िए। बड़े बड़े बुजुर्गों ने जो इमाम महदी माऊद अलैहिस्सलाम का जिक्र किया है उनके तालुक उनकी किताबें पढ़िए, जब जाकर आपको इमाम महदी माऊद के बारे में मालूम होगा। और फिर चंद लोग कहते हैं कि भाई तुम्हारे महदवी बहुत कम है, तुम्हारे महदवी कहाँ है? अरे भाइयों आखिर तो मिलो तो सही, फिर हम बताएंगे हमारे इमामुना ने कहाँ कहाँ हिजरत नहीं की, कितने लोगों को महदी माऊद की तस्दीक से मुशर्रफ नहीं फरमाया है। अरे हर
लेकिन शेख अलाई रहमतुल्लाह अलैह ने दावा किया है, अरे हर बुजुर्ग ने हिंदुस्तान के हर कोने कोने में मायदा बियाद को पेश किया है, अगर तुम अभी भी नहीं मानते तो जाओ अकबर अकबर बादशाह के दरबार में जाकर देख लो, वो 99 उलमा जो मुखन्नत उलमा नामर्द उलमा जो सामने बैठ कर एक बुजुर्ग से हमारे एक बुजुर्ग से मुस्तफा गुजराती रहमतुल्लाह अलैह से गुफ्तगू नहीं कर सके तो तुम हमारे इससे बड़ी हिम्मत की बात और क्या होना चाहिए, और एक दावे के लिए और एक तारीख के लिए बंदे ने शेख अलाई रहमतुल्लाह अलैह का भी वाकया देख ले कि आपने दिल्ली में जाकर क्या क्या किया, आपने आगरा में जाकर क्या क्या किया। अरे भाई हर जगह पर जाओ, एक बार गुजरात की गलियों में जाकर सैर करो, राजस्थान की गलियों में जाकर सैर करो, कर्नाटक के गलियों में जाकर सैर करो, आओ हमारे पास आंध्र प्रदेश में हैदराबाद में आकर सैर करो, महाराष्ट्र जाओ, पाकिस्तान जाओ, जापान जाओ, अमेरिका जाओ, लंदन जाओ, कनाडा जाओ, कहीं भी जाओ, अगर हजीवत नहीं मिली, अगर एक फायदा भी नहीं मिलेगा तो एक चैलेंज है, कैसा हो ही नहीं सकता कि कहीं ना कहीं भी तुम्हें यकीनन एक फायदा भी तो जरूर मिल जाएगा। जो दुनिया से लड़ते हुए मैदानियत की तबलीग कर रहा है साथ में अपना कसब भी करता होगा, लेकिन जब भी उसको मौका मिलेगा मैदानियत को पेश करने से पीछे नहीं हटता होगा। अगर चांस मिल गया, मौका मिल गया, जितना इल्म है ही सही उसके साथ साथ उसको बताते हुए मेहंदी मौत के तालुक से भी थोड़ा बहुत बताएगा तो सुन ले, ये तो चांद आज निकला हुआ है, वो चांद भी गवाह देगा, सूरज गवाह दे रहे हैं, सितारे गवाह है, और उससे बढ़कर हमारे कुरान गवाह है, हदीस गवाह है, तमाम अंबिया गवाह है, औलिया गवाह है, अतिया गवाह है, असफिया गवाह है, तमाम आशिकीन रसूल गवाह है, तमाम जर्रा जर्रा ये तमाम हवा गवाह है कि मेहंदी मौत आए और गए, और हर कोई कहा है अल्लाह मेहंदी मौत खलीफतुल्लाह खदीजा मौसा। तो आपसे भी गुजारिश है हर जगह पर कहीं भी हो, आपके घर में हो या आपके कसब की जगह पर हो, खुले ऐलान से कहो इन्ना मेहंदी मौत खलीफतुल्लाह खदीजा मौसा। अपना सदर आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह।